बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक छोटा सा रिव्यू आपके सामने लेकर आए हैं। देखने में ये MP5 राइफ़ल आपको लग रही है, मगर पाकिस्तानी कानून के तहत ये पिस्टल है। दिस इज़ POF 5 पिस्टल। पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ ने, जो पाकिस्तान की मशहूर ज़माना असलहा बनाने की फैक्ट्री है, जो पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज के लिए G3 राइफ़लें और MP5 राइफ़लें बनाती थी, उन्होंने कमर्शियल मार्केट के लिए पिस्तौलों को कमर्शियल मार्केट में बेचना शुरू किया। और ये एक वेपन जो मेरे सामने इस वक्त है, ये POF 5 कहलाता है। पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ का 5 इसका नंबर दिया है और कानूनी तौर पर ये एक पिस्टल है, राइफ़ल नहीं है। POF 5 इसको बेचती है बग़ैर बट के। यहाँ पे बट नहीं होता, तो आप इसको पिस्टल ग्रिप करके दो हाथों से फायर कर सकते हैं, लेकिन बीच में बट नहीं होता कोई। आप चाहें तो बट बाद में लगा सकते हैं, मगर बट लगाने की वजह से कानूनी तौर पर यह पिस्टल से राइफ़ल नहीं बन जाती, क्योंकि पाकिस्तानी कानून के तहत अगर 9 इंच से कम की कोई बैरल है तो वो पिस्टल कैटेगरी में आती है, राइफ़ल कैटेगरी में नहीं। तो जाहिर है बट लगाने से बैरल लेंथ चेंज नहीं होती, तो ये वेपन पिस्टल ही रहता है। सो आज हम इसकी थोड़ी सी डेमोन्स्ट्रेशन भी आपको देंगे। और माशाल्लाह जो रिलायबिलिटी पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ की G3 राइफ़लें बनाने में है, जो एमुनेशन ये बनाते हैं, पूरी पाकिस्तान आर्मी इन पर डिपेंड करती है। हमने बड़ी जंगें इन हथियारों से जीती हैं। वही रिलायबिलिटी अब कमर्शियल मार्केट में आम पाकिस्तानी शहरियों के लिए, जिनके पास कानूनी पिस्तौल के लाइसेंस हैं, वो ये वेपन ख़रीद सकते हैं। ओरिजिनली जैसे कहा कि POF आपको बग़ैर बट के देती है, लेकिन बट आप अलग से ख़रीद सकते हैं। इसकी कीमत तकरीबन 1,25,000 रुपये है। एक्स्ट्रा बट लगाएं तो 10-12 हज़ार। रिट्रैक्टेबल बट भी लग सकता है, जो छोटा बड़ा हो जाता है वो कोई 10-15 हज़ार ज़्यादा महंगा। बट नेवरदलेस 9 मिलीमीटर में आपको ये एक बहुत खूबसूरत वेपन मिलता है, जो ज़ाहिरन आप कहें कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत शायद ना हो, मगर रिलायबिलिटी और रोबस्ट होने के हवाले से इसका कोई सानी नहीं है। माशाल्लाह ये जो इसके मैगज़ीन्स हैं, ये 20 राउंड के मैगज़ीन्स इसके साथ आते हैं, लेकिन ओरिजिनल MP5 के जो 30 राउंडर मैगज़ीन्स हैं वो भी इसके साथ लगाए जा सकते हैं। उसकी डेमोन्स्ट्रेशन भी हम आपको देंगे। 2 मैगज़ीन इसके साथ आते हैं और बहुत खूबसूरत वेपन। और जिस किसी ने भी MP5 राइफ़ल देखी हुई है, तो ये टेक्निकली MP5 है, लेकिन सेमी ऑटोमेटिक में, और इसीलिए इसको POF 5 का नाम दिया गया है और मार्केट में ये अवेलेबल है। इतनी ज़्यादा डिमांड है इसकी कि क्योंकि POF जैसे कहा कि ये मुसल्लह अफवाज के लिए भी हथियार बनाती है, तो कमर्शियल वेपन्स थोड़े कम बना रहे हैं वो, क्योंकि मैं चाहूँगा कि वो इसको ज़्यादा करें और पाकिस्तान के अंदर जो हमारे लीगल लाइसेंस होल्डर्स हैं उनको ये हथियार अपने पास अब वो ले सकते हैं मार्केट से। जैसे कहा कि 1,25,000 इसकी कीमत है, विच इज़ वेरी रीज़नेबल, क्योंकि कोई भी इस वक्त इम्पोर्टेड पिस्टल जो है वो 1.5 लाख से कम नहीं मिल रहा है। और ये पाकिस्तानी पिस्टल को के साइज़ में बड़ा है, जैसे कहा एग्री, जो आप बट भी निकाल दें तब भी ये बड़े साइज़ का, इट्स अ लार्ज पिस्टल, बहुत बड़े साइज़ का पिस्तौल है। लेकिन घर के डिफेंस के लिए, फार्म हाउस के लिए, गाड़ी में रखने के लिए इट्स एन आइडियल वेपन। अभी हम आपको मुख्तलिफ डेमोन्स्ट्रेशंस भी इसकी देंगे। Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Almost all in the chest area. Nothing here. Look. All in the Bullseye. well, from about 15 yards, I guess we got a headshot. That says pretty much enough for the accuracy of this gun. Very, very accurate. Loved it.
जो हमने पहले राउंड फायर किए थे वो राउंड भी पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ के ही बने हुए थे, POF का एमुनेशन था, और आपने देखा कि वो इसके साथ एब्सोल्युटली परफेक्ट, ब्यूटीफुल, कोई बगैर कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं थी, कोई रुकावट नहीं थी, कोई जैमिंग नहीं हुई। अब ये मैं इसमें 2 राउंड अमेरिकन राउंड्स डाल रहा हूँ। ये अमेरिकन 9 मिलीमीटर के राउंड्स हैं, एंड वील सी कि वो इस वेपन के साथ कैसे चलते हैं। इसके बाद मेरे पास फिलीपींस के हॉलो पॉइंट्स हैं, उनको टेस्ट करेंगे। सो वील सी कि एक जनरली डिफरेंट तरह के एमुनेशन इस वेपन में किस तरह फायर करते हैं। ये दोनों भी बिल्कुल परफेक्ट फायर हुए, एंड वील सी इफ़ वी कैन हैव। और ये जो राउंड इसमें डले हुए हैं, यू कैन सी कि दीज आर हॉलो पॉइंट्स, ये फिलीपींस के हॉलो पॉइंट्स हैं। इनको देखते हैं कि ये कैसे फायर करेंगे इसके अंदर। एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। एक वेपन के एक एमुनेशन में थोड़ी सी जैमिंग आई, इतनी ठीक है, वो मैंने जल्दी निकाल दिया था, उसका कार्ट्रिज इजेक्ट नहीं हुआ। लेट मी ट्राई इट अगेन। ये बिल्कुल ब्रांड न्यू गन है, अभी तो हमने इसको अंदर से ऑयल भी नहीं किया, और हम इसको डायरेक्ट फैक्ट्री से ला के फायर कर रहे हैं। सो अल्हम्दुलिल्लाह द फर्स्ट परफॉर्मेंस इज़ एब्सोल्युटली ब्रिलियंट, एज वी सेड, पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज, ब्यूटीफुल जॉब डन। एक चीज़ जो हमने इस आज के टेस्ट में जो हमने ऑब्ज़र्व की वो ये कि जो हॉलो पॉइंट गोलियां हैं, क्योंकि आगे से ये कटी हुई होती हैं और ये जब स्लाइड करती हैं चैम्बर के अंदर, तो ये थोड़ा रुकावट डालती हैं। तो जब आप इस MP5 को इस्तेमाल करें तो इसमें आप बॉल बुलेट्स इस्तेमाल करें, जो आगे से नॉर्मल स्टैंडर्ड बुलेट्स होती हैं। ये कटी हुई नाक वाली हॉलो पॉइंट्स ना इस्तेमाल करें, इनमें ज़रा जैमिंग का चांस ज़्यादा होता है। हमने आज जितने भी फायर किए, अमेरिकन बुलेट्स, फिलिपिनोस, पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ की, सब बहुत अच्छी तरह फायर की, लेकिन सिर्फ इस फिलिपीन की बनी हुई इन हॉलो पॉइंट्स ने कभी कभार हमें जैमिंग की प्रॉब्लम दी। उसकी वजह इनकी कटी हुई नाक है, बाकी जो बॉल बुलेट्स हैं उन्होंने कोई प्रॉब्लम नहीं दी। अब ये इसके अंदर मैंने जो मैगज़ीन लगाया है, ये MP5 का 30 राउंडर मैगज़ीन है, जो इसमें बहुत आसानी से फिट आ गया। और आपने कि जैसे कि देखा कि इस राइफ़ल में रिकॉयल तकरीबन बिल्कुल भी नहीं है, और रिकॉयल ना होने की वजह से एक्यूरेसी इसकी डिस्टर्ब नहीं होती। मैंने एक ही टारगेट के ऊपर रैपिड फायर किया और मल्टीपल हेड्स उस टारगेट पे हुई बग़ैर गन के मूव किए हुए। सो दिस इज़, जैसे कहा कि आपको है ये पिस्टल, लेकिन आपको रिलायबिलिटी पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ की मिलती है और सहूलत एक छोटी राइफ़ल की मिलती है, एंड दिस मेक्स इट अ ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन। आई लव इट, पहली दफ़ा फायर कर रहा हूँ, एंड आई वुड स्ट्रांगली रिकमेंड एनीबडी हु वांट्स टू बाय पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज POF 5, you can go for it. Pakistan Zindabad. One or two hours, but mostly all in it.